नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, NPCIL में नई भर्ती निकली हुई है। इसी भर्ती की जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। साथ में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा आपने हिंदी की टाइपिंग सेलेक्ट करनी चाहिए या फिर इंग्लिश की टाइपिंग सेलेक्ट करनी चाहिए, कौन सी टाइपिंग आपको लेनी चाहिए ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। और भी भर्तियाँ आती हैं, जैसे SSC की भर्ती आती है, कोर्ट की वैकेंसियाँ जो आती हैं जिसमें टाइपिंग मांगी जाती है, उनमें जो टाइपिंग मांगी जाती है उनकी स्पीड में और इनकी स्पीड में किस चीज़ में अंतर है, ये सब चीज़ें मैं आपको वीडियो में थोड़ा विस्तार से बताऊंगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ में दोस्तों, मैं आपको वीडियो की शुरुआत में बता देना चाहता हूँ क्या इसमें योग्यता मांग रखी है, ताकि किसी का टाइम इसमें ख़राब ना हो। तो इसमें जो योग्यता मांग रखी है वो ग्रेजुएशन पास मांग रखी है। जिन लोगों ने भी 50% के साथ ग्रेजुएशन पास जो भी हैं, किसी भी स्ट्रीम से हों, वो लोग इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो अन्य जानकारियाँ हैं, वो मेन जो जानकारियाँ होती हैं वो मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होगे स्क्रीन पे, न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड में भर्ती रहने वाली है। देखिए, ऑनलाइन आवेदन की जो स्टार्टिंग डेट है वे 5 और जून 2024 है। ऑनलाइन आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि है 25 जून 2024। 25 जून 2024 तक आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से। देखिए, टोटल इसमें 58 पद खाली हैं टोटल। देखिए, सहायक ग्रेड 1 HR डिपार्टमेंट के लिए 29 पदों पर ही भर्ती होगी, और सहायक ग्रेड 1 अकाउंट डिपार्टमेंट के लिए 17 पदों के लिए भर्ती होगी, और सहायक ग्रेड 1 ये कंस्ट्रक्शन एंड मटेरियल मैनेजमेंट है, इसके लिए 12 पदों पर भर्ती होगी। तो टोटल इस प्रकार से 58 पदों पर ही भर्ती रहने वाली है। कुल मिला के क्लरिकल जॉब रहेगा। ये ग्रुप C की पोस्ट है। जो मेन जानकारी है इस भर्ती से जुड़ी हुई वो आपको इस वीडियो में दी जाएगी। ये देखिए, यहाँ पर डेट दे रखी है ऑनलाइन आवेदन की। आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि है 5 जून 2024। आवेदन शुल्क यहाँ पे 100 रुपये यहाँ पे आवेदन शुल्क रखा गया है। ये देखिए, केवल सामान्य आर्थिक रूप से कमजोर अन्य पिछड़ा वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों को ही 100 रुपये की गैर वापसी योग्य राशि के आवेदन शुल्क का भुगतान करना है। बाकी को छूट मिलेगी यहाँ पे आवेदन शुल्क में। योग्यता देखिए यहाँ पे दे रखी है। सहायक ग्रेड 1 के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम 50% अंकों के साथ कोई भी स्नातक डिग्री, तो किसी भी स्ट्रीम से स्नातक कर रही हो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, ऑनलाइन आवेदन जमा करने की आखिरी तारीख तक अभ्यर्थी को अर्हता परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अर्हता परीक्षा दी है किंतु ऑनलाइन आवेदन जमा करने की आखिरी तारीख तक उनका परीक्षा बल प्रतिशत या पात्र नहीं है, वो लोग जो इसकी जो लास्ट डेट है तब तक का वो परीक्षा पास हो जानी चाहिए। ऑनलाइन आवेदन की जो लास्ट डेट है। देखिए, यहाँ पे सैलरी दे रखी है 38,250 यहाँ पे सैलरी दे रखी है। सरकारी नौकरी है ये पक्की, ऐसे कोई कॉन्ट्रैक्ट बेस नौकरी नहीं है ये। आयु सीमा देख लीजिए। आयु की जो गणना होगी 25 जून 2024 के अनुसार होगी। 21 साल से 28 साल तक के अप्लाई कर सकते हैं। बाकी देखिए, जिन लोगों को नियम के अनुसार छूट मिलती है उनको छूट भी मिलेगी। यहाँ पे छूट का विवरण दिया है, आप लोग देख सकते हैं। आयु में छूट मिलेगी इनको। देखिए, परीक्षा देखिए किन चरणों में होगी। पहले लिखित परीक्षा होगी, और टाइपिंग परीक्षा होगी, और कंप्यूटर कौशल की परीक्षा होगी। देखिए, प्राथमिक चरण देखिए, इसमें सामान्य ज्ञान एवं देखिए सामान्य ज्ञान से देखिए 25 क्वेश्चन आएंगे, कंप्यूटर ज्ञान के 15 क्वेश्चन आएंगे, अंग्रेजी के 10 क्वेश्चन आएंगे। इस प्रकार से टोटल 50 क्वेश्चन होंगे। 1.5 घंटे का टाइम मिलेगा। प्रत्येक सही उत्तर के लिए 3 अंक दिए जाएंगे, गलत उत्तर के लिए 1 अंक काटा जाएगा। सामान्य वर्ग को 40% लाना होगा, और SC ST OBC इनके लिए 30% मार्क्स अनिवार्य हैं। EWS PWPD के लिए। और द्वितीय चरण में देखिए, यह परीक्षा 2 घंटे की होगी। द्वितीय चरण की जो परीक्षा होगी, और 150 अंकों की परीक्षा होगी।
क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से 25 क्वेश्चन होंगे, क्रिटिकल रीजनिंग से 25 क्वेश्चन होंगे। इसमें प्रत्येक सही उत्तर के लिए 3 अंक दिए जाएंगे और गलत उत्तर के लिए 1 अंक काटा जाएगा। सामान्य श्रेणी के लिए 30% मार्क्स और SC ST OBC इनके लिए 20% मार्क्स लाना जरूरी होगा इसमें भी, द्वितीय चरण में भी। कौशल परीक्षा देखिए, टाइपिंग परीक्षा होगी, कंप्यूटर पर ये परीक्षा होगी और उसके बाद कंप्यूटर कौशल की परीक्षा होगी। आपकी कंप्यूटर की जो नॉलेज होगी वो चेक की जाएगी उसमें। टाइपिंग का देखिए क्या जानकारी इन्होंने दे रखी है। अभ्यर्थी को अंग्रेजी भाषा में कम से कम 300 शब्दों का छपा हुआ अवतरण दिया जाएगा, मतलब 300 शब्द का आपका मैटर रहेगा जिसको आपने टाइप करना होगा। इंग्लिश में आपको 30 की स्पीड निकालनी होगी और हिंदी में आपको 30 की स्पीड निकालनी होगी। तो 10 मिनट की टाइमिंग दी जाएगी। देखिए एक बार मैंने आपसे वीडियो में कह रहा था कि टाइपिंग आपने कौन सी चूज़ करनी है। टाइपिंग आपने इंग्लिश टाइपिंग चूज़ करनी है, इसलिए कह रहा हूँ मैं इंग्लिश टाइपिंग चूज़ करनी है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सॉफ्टवेयर में 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी में अथवा 30 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी में कुल 10 मिनट के भीतर टाइप करना होगा। देखिए इनने 30 की स्पीड हिंदी में भी मांग रखी है और 30 की स्पीड अंग्रेजी में भी मांग रखी है। जो SSC की जो टाइपिंग होती है, कोर्ट की जो टाइपिंग होती हैं, अलग अलग जो टाइपिंगें होती हैं अलग विभागों में, आपने गौर किया होगा, वहाँ 35 की इंग्लिश की मांगी जाएगी तो 30 की हिंदी की मांगी जाएगी। तो 30 की देखिए मतलब हिंदी में कम की स्पीड रहती है, इंग्लिश में ज़्यादा की रहती है। अगर इंग्लिश में कहीं पर 30 की स्पीड मांगते हैं तो हिंदी में 25 की स्पीड मांगते हैं उस कंडीशन में। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी दोनों में बराबर की स्पीड मांगी है। तो इसमें आपको इंग्लिश टाइपिंग अगर आप चूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा यहाँ पे। तो यही चीज़ मैं आपको बताना चाहता था। तो यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग सेलेक्ट करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। बाकी हिंदी टाइपिंग में कौन सा फ़ॉन्ट रहेगा इसकी जानकारी भी देने रखी है। कहीं से जानकारी अगर मिलेगी तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। वैसे मैं फिर भी अपनी ओर से ये कहना चाहूँगा आपसे, आप इंग्लिश टाइपिंग सेलेक्ट करना और इंग्लिश टाइपिंग की प्रैक्टिस करना। बाकी देखिए जो कंप्यूटर कौशल का जो परीक्षा होगी उसमें देखिए पैराग्राफों की एडिटिंग, सेलेक्ट टेक्स्ट को बोल्ड में, अंडरलाइन, इटैलिक अलग से फ़ॉन्ट करना है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप इस चीज़ को पढ़ सकते हैं। आप ये सब चीज़ें आप आराम से आप यूट्यूब में ही सर्च करेंगे तो वहीं से देख के सीख सकते हैं आराम से। बाकी देखिए यहाँ पर क्या डिटेल दे रखी है, स्पीड, एक्यूरेसी व मिस्टेक का मूल्यांकन। देखिए एक शब्द छूट जाने, अधिक हो जाने पर 1 अंक काटा जाएगा। जैसे कोई वर्ड आपने टाइप नहीं किया, छोड़ दिया, या फिर कोई वर्ड अपनी ओर से एक्स्ट्रा जोड़ दिया तो 1 अंक पूरा काट दिया जाएगा उसके लिए। जैसे 30 की स्पीड है तो फिर 29 की स्पीड मांगी नहीं जाएगी तो 1 अंक पूरा काट देंगे। यदि अभ्यर्थी पूरा उत्तरण टाइप नहीं कर पाता है तो उसे छूटे हुए शब्दों की गिनती की जाएगी और प्रत्येक छूटे हुए शब्द के लिए 1 अंक काटा जाएगा। वर्तनी की प्रत्येक गलती के लिए 1 अंक काटा जाएगा। देखिए यहाँ पे मिस्टेक तगड़ी वाली कट रही है, मिस्टेक होने पर। फॉर्मेटिंग के लिए कुल 10 अंक हैं, जैसे कि ऊपर तालिका में बताया गया है। पैराग्राफ में 10 विशेषताएँ होंगी। आगे देख लेते हैं। देखिए शब्दों की कुल संख्या के केवल 3% शब्दों की गलतियाँ अनुमन्य होंगी। तो यदि ये गलतियाँ 3% से अधिक होती हैं तो अभ्यर्थी को टाइपिंग प्रवीणता परीक्षा में अनुत्तीर्ण माना जाएगा। 3% से मतलब है कि अगर 100 शब्द अगर दे रहे हैं तो 100 शब्द में मतलब 3 शब्द गलत मान्य होंगे। 200 शब्द हैं तो 6 शब्द, और 300 शब्दों का पैराग्राफ है तो 9 गलतियाँ माफ होंगी। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं 3% की जो इन्होंने गलती माननी लिख रखी है उसके ऊपर डायरेक्ट 1 अंक काट दिया जाएगा उसके ऊपर गलती होने पर। बाकी अगर कोई अलग से अगर डिटेल निकलेगी इसकी टाइपिंग की तो उसके लिए और बाद में अलग से वीडियो बना दिया जाएगा। बाकी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे विस्तार से दे रखा है कंप्यूटर प्रवीणता आयोजित करने की प्रक्रिया। तो दोस्तों इस प्रकार से इस भर्ती की जो भी मेन जानकारियाँ थी वो मैंने आपको इस वीडियो में दे दी हैं। अगर आप योग्यता रखते हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी कंप्यूटर सेंटर में जाकर ऑनलाइन इस भर्ती के लिए अप्लाई कर दें। 25 जून 2024 लास्ट डेट है। बाकी एग्ज़ाम सेंटर इसमें भी फ़िलहाल दिया नहीं है। एग्ज़ाम सेंटर मुंबई रह सकता है आपका,
बाकी कोई नई जानकारी अगर निकलती है इस भर्ती से जुड़ी हुई तो उसके लिए अलग से वीडियो बना दिया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में जो भी मेन जानकारियाँ थी इस भर्ती से जुड़ी हुई मैंने आपको बता दी हैं। अगर आप लोग टाइपिंग सीखना चाहते हैं, हिंदी की टाइपिंग सीखना चाहें या फिर इंग्लिश की टाइपिंग सीखना चाहें, तो आप मेरे चैनल के लोगों में क्लिक करें और प्लेलिस्ट में चले जाएं। वहाँ पूरा कंप्लीट कोर्स है हिंदी टाइपिंग का भी और इंग्लिश टाइपिंग का। बिल्कुल फ्री में आप घर बैठे टाइपिंग सीख सकते हैं। बाकी दोस्तों, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।